नमस्ते, वेलकम टू माय चैनल नीलू त्रिपाठी व्लॉग्स में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के व्लॉग में मैं आपको एक बहुत ही स्पेशल चीज़ बनाना बताने वाली हूँ। सभी के घरों में, लगभग सभी के घरों में आप उस चीज़ को वेस्ट कर देते हैं, फेंक देते हैं, उसका यूज़ नहीं करते हैं और उससे एक बहुत ही प्यारी चीज़ बन सकती है। तो ये मैं सस्पेंस रखूँगी दोस्तों, क्योंकि अगर अभी बता दिया तो आप वीडियो को एंड तक नहीं देखेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखने के लिए, बने रहने के लिए आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। तो दोस्तों, वो चीज़ बहुत ही स्पेशल है, आप सभी के लोगों के काम की चीज़ है और एंड तक उस वीडियो को देखें। बीच में मैं आपको बताऊंगी कि क्या वो चीज़ है और आप सभी के बहुत काम में आने वाली है और 5 मिनट से भी कम समय में बनकर रेडी हो जाती है। तो उससे पहले मैं आज बना रही हूँ बेसन गट्टे की सब्जी। तो उसकी रेसिपी आप देखिए कि मैं कैसे बनाती हूँ। अगर आपके घर में सब्जियाँ नहीं है, कभी कभी होता है कि हमारे घर में सब्जी अवेलेबल नहीं है, सुबह हस्बैंड का टिफ़िन बनाना है, बच्चों का टिफ़िन बनाना है और हमारे पास सब्जी अवेलेबल नहीं होती है, तो उस टाइम पर आप बेसन गट्टे की सब्जी बना सकते हैं। पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं या रोटियों के साथ, वो बहुत यम्मी लगती है। तो वो सब्जी बनाकर आप अपने बच्चों को भी खिला सकते हैं, हस्बैंड को भी खिला सकते हैं। और तो बनाते हैं बेसन गट्टे की सब्जी। आइए मेरे साथ मेरे किचन में। उसके बाद वो चीज़, स्पेशल चीज़ मैं आपको बताऊंगी। तो सस्पेंस के साथ पूरे वीडियो को देखिएगा और एंड तक बने रहिएगा, तभी वो जादू वाली चीज़ आपको पता चल पाएगी। तो चलते हैं किचन में। हम बना रहे हैं बेसन गट्टे की सब्जी। हमने लिया है बेसन, बेसन में डाल दिया है नमक, नमक डालिए आप स्वाद अनुसार। उसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे बेकिंग सोडा, थोड़ा सा बेकिंग सोडा, ताकि हमारे गट्टे अच्छे फूले हुए और सॉफ्ट बने। उसके बाद थोड़ी सी सौंफ हमने डाल दी है और अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। अब डालेंगे हल्दी पाउडर और थोड़ा सा जीरा और उसके बाद मोन के लिए हम इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल डालने के बाद हम इसका सॉफ्ट आटा लगाएंगे पानी से। आटा एकदम सॉफ्ट होना चाहिए और सॉफ्ट आटा लगाने के बाद हम इसके तैयार करेंगे गट्टे। ठीक है, तो आटा हम लगा लेते हैं फटाफट से। तो इस टाइप से आप आटा गूंद के और उसकी पतली पतली ऐसे आप लोई तैयार करें और फिर जितना पतला आप करेंगे ना, तो क्या होगा, बाद में ये फूल जाएगा। तो उसको आप ऐसे पतला पतला लोई बनाइए और ऐसे पतला पतला आप लोई बनाकर अच्छे 4-5 बना लीजिए और उसके बाद फिर इसको आपको बॉईल करना है। अब यहाँ पर हम गर्म कर लेंगे पानी एक पैन के अंदर। पानी अच्छे से गर्म हो गया है और सारे गट्टों को हमने गर्म पानी में डाल दिया है। अब उसको हम 10 से 15 मिनट तक अच्छे से बॉईल करेंगे और बॉईल होने के बाद हम रेडी करेंगे मसाला। मसाले के लिए हमने ले लिया है प्याज, लहसुन और हरी मिर्च। अब हम करेंगे बेसन गट्टे की सब्जी को फ्राई। एक कढ़ाई में हमने तेल गरम कर लिया है, उसमें हमने डाला है जीरा और थोड़ी सी हींग। जीरा अच्छे से जब लाल हो जाएगा तो हम उसमें ऐड कर देंगे मसाला। मसाले में हमने ली है लाल मिर्च, हल्दी और हरा धनिया पाउडर और थोड़ा सा नमक। ये सारी चीज़ हमने ऐड कर दी है। अब हम मसाले को अच्छे से पकाएंगे। जब तक हमारा मसाला रेडी हो रहा है तब तक हम हमारे जो गट्टे के पीसेस हैं उनको छोटे छोटे कट कर लेंगे। तो जिस साइज़ में आपको चाहिए उस साइज़ में आप इसको कट कर सकते हैं। मैं मीडियम साइज़ में इसको कट करूँगी और कट करने के बाद मसाला पक जाएगा, उसके बाद हम इसमें उसको ऐड कर देंगे। तो देखिए, मेरा जो गट्टा है वो एकदम सॉफ्ट है, बिल्कुल हाथ से ही टूट रहा है और अंदर का जो मसाला है वो भी नरम होना चाहिए। बेसन गट्टे की सबसे खासियत यही रहती है कि उसका जो गट्टा है वो बिल्कुल सॉफ्ट होना चाहिए और बहुत अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट होना चाहिए। कई बार क्या होता है, हम बेसन गट्टा बनाते हैं तो उसका जो आटा है हम बिल्कुल कट्ठा, मतलब वो टाइट गूंथ लेते हैं, तो हमारे जो गट्टे बनते हैं ना वो भी टाइट और कड़क बनते हैं। इसलिए इसमें एक बात ध्यान रखिए कि आपको जो इसका आटा लगाना है वो आपको लगाना है बिल्कुल सॉफ्ट, मतलब मीडियम सॉफ्ट, और उसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा ऐड करना है ताकि आपके गट्टे फूलें और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट रहे। तो ये हमारी सब्जी बनकर रेडी हो गई है। हमने सारे गट्टे इसमें ऐड कर दिए हैं मसाले में, क्योंकि मसाला बिल्कुल रेडी हो गया था। और आप इसमें अगर आपको पानी ऐड करना हो तो आप पानी भी ऐड कर सकते हैं और अगर आपको सूखी रखना हो तो वो भी आप वैसी भी खा सकते हैं। दोनों ही सब्जी बहुत अच्छी लगती है। तो
ये मेरी एक राजस्थान की फेमस डिश बेसन गट्टे की सब्ज़ी बनकर रेडी हो चुकी है। तो दोस्तों आप लोग भी इसको एक बार बनाकर ट्राई कीजिए, और अगर आपको अच्छी लगती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी पसंद आई। तो मैं और भी अच्छी अच्छी रेसिपी आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी जो मैं ट्राई करती हूँ। ये देखिए ये क्या है, पहचान पा रहे हैं आप इसको? क्या है ये देखिए, पास से दिखाती हूँ। ये है साबुन जो डेली हम यूज़ करते हैं। यूज़ करने के बाद इतना साबुन बच जाता है, पूरा साबुन कोई भी यूज़ नहीं कर पाता है, इतना साबुन बच जाता है, हम इसको फेंक देते हैं, इसका कोई यूज़ नहीं कर पाते। ठीक है, तो इसका यूज़ मैं आपको बताती हूँ कि आपको क्या करना है। ठीक है, ये जो साबुन है ना, इसमें मैंने गर्म पानी ऐड कर दिया है, और ये अब गर्म पानी मैंने जैसे ही इसमें ऐड किया है ये घुलने लगा है। हम दो तरीके से बना सकते हैं। जैसे कि फर्स्ट तरीका ये है कि पहले हम या तो हम इसको रात में गर्म पानी में गला के रख दे तो ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा, और अगर हमें तो जल्दी ही बनाना, मतलब इंस्टेंट बनाना है, हमारे पास इतना टाइम नहीं है, तो हम क्या करेंगे, गर्म पानी इसमें साबुन में मिला के रख देंगे, और उसके बाद में थोड़ा सी देर बाद इसको हम पीस लेते हैं। ठीक है, मैं पीस के आपको फिर बताती हूँ। देखिए दोस्तों, इसका टेक्सचर इतना फ्लफी है और बिल्कुल ऐसा लग रहा है क्रीमी। तो अब आपको इसको क्या करना है, इसमें आपको पानी ऐड करके, और आपको जितना ये गाढ़ा चाहिए उतना आप इसको यूज कर सकते हैं। तो मैं भी आपको दिखाती हूँ पानी ऐड करके इसमें। ठीक है, पास ये खाली बॉटल पड़ी हुई थी, अब इसमें हम इसका हैंड वॉश बना लेंगे, तो हमारे पास ये बॉटल में एक हैंड वॉश रेडी हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, हमारा लिक्विड बनके तैयार हो गया। कुछ दोस्तों इस बॉटल में मैंने लिक्विड पूरी तरीके से भर दिया। मैं अब इसका आपको दिखाती हूँ कि कितना थिक है। देखिए आप, जैसा हम लिक्विड लाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही लिक्विड है, एकदम गाढ़ा। तो ये आप यूज कीजिए, क्योंकि यूज कर सकते हैं।